फ्रेंड नमस्कार जय जगन्नाथ आपन समते केमती अछंदी आशा करछि समते भल थिबे केमते एबे मु बसिछि कोइ आप मन देखि पाथबे कार भितरे तो छुआ मन स्कूल छाड़ी के पळे आसलेनी आपन मन बैक कैमरा करके देखंदे तो फ्रेंड एबे तो पिला मन स्कूल रे छाड़ी के पळे आसीछु एबे देखंतु कोठी की जाउछि मो वीडियो रे कंटिन्यू रहंतु जानि परिबे। तो फ्रेंड आप मैंने देखिपे हस्बैंड कार शिखुंट बोली मत डाकी आज लास्ट डे थिला माने 15 दिन भितर शिखे बोली कहते तो आज 14 दिन तो हो गला आज 15 दिन हो से ओनली बैक सब बैक कैमरा देखिए राइट बैक लेफ्ट बैक सेट करिया लेफ्ट का नहीं अच्छा जदी नहीं ऑप्शन अछि कोन अछि हमर ए एंगल नु टिके हम चाहि पे बैक जस्ट बैक करला लेफ्ट और बैक दीटे देखा जी हां बुझी सेठा राइट बैक देखाला इधर ओनली बैक देखा तो तीनटा ऑप्शन केतोले को ऑप्शन ने काम दरकार पले तीनटा जागा मन दरकार पले दीटा दरकार पले से दीटा एमती ओके सो मु अबे कोई फर्स्ट गियर पके लेफ्ट जीवा पे कोई कोपर काटिया फर्स्ट गियर 1 सेकंड मु पछरली फर्स्ट गियर पके लेफ्ट टू जिया हां लेफ्ट टू काटिया ऑब्वियसली लेफ्ट ही जीवा तो फर्स्ट टा को ऊपर को पड़ो राइट गाडरो फेस टा लेफ्ट साइड रहो ऑब्वियसली लेफ्ट ही होबो किंतु बैक गियर तार ठीक ऑपोजिट आमे जोटी राइट बैक करियो लेफ्ट फेस होबो लेफ्ट बैक करियो राइट फेस होबो नंदु गाडरो फेस टा हम एपड़ करियो चाहूछी लेफ्ट करियो चाहूछी तो राइट काटले लेफ्ट फेस होबो ठीक अछि ओके नहीं जदी राइट करियो चाहूछी तो लेफ्ट बैक कर राइट फेस होबो बैक गियर आ फ्रंट गियर ऑपोजिट तारा सेम ओके फुल क्लच बैक गियर न्यूट्रल टू लेफ्ट जाई पछु गेले केते 1 सेकंड न्यूट्रल टू लेफ्ट जाई पछु गेले केते न्यूट्रल टू लेफ्ट जाई बैक करे दुई सेम राइट जाई बैक करले रिवर्स ओके वर्तमान गाडर फेस त मत लेफ्ट दरकार ठीक अछि कोन करिया राइट ठीक अछि ने प्रथम दीटा ऑप्शन हम इंपोर्टेंट एड गोटे होछि एटा सेकंड होछि राइट बैक टा जेतो टर्निंग पाखा पाखी हे जो से टर्निंग ने देखिया सपोर्ट देखिए फेस टा बाहर देखिए सपोर्ट ब्रेन तो देखिए हां एपड़ भी देखिए ना ओके जेतो साइड देखो यार देखो स्ट्रेट हे जो मिसे दो स्टीयरिंग ओके राइट तो केते गैप रहला बहुत गैप रहला एपड़ गोटे कार जाई परियोगी जाई परियो गोटे ट्रक जाई परियोगी जदी रास्ता चौड़ा अछि दैट मींस ट्रक पई लेछि बना किसी तो हम ओठी क्लोज करिया ओके तो एपटे जे आसी से फिता से जाई परियो न्यूट्रल सेम प्रोसेस ओके हला तो एटा कोन हला बैक राइट बैक कोन हला राइट बैक तो फर्स्ट कोड हला स्ट्रेट हला हम स्ट्रेट टू लेफ्ट चाहूतले को पड़े एपटे चाहूतले एपटे हला ना राइट बैक एटा ओके फुल क्लच फर्स्ट गियर फुल क्लच ब्रेक न्यूट्रल वर्तमान गाडर फेसटा राइट करिया राइट हो जीवा ना फेस तो राइट होबो ठीक अछि माने लेफ्ट बैक होबो लेफ्ट बैक रे कोन इंपोर्टेंट प्रथमे ई रोड लास्ट टा देखिए कोडी कॉर्नर टा देखा जाउची तापर ना से रोड टा तो ये कॉर्नर देखियो प्लस बैक मिरर देखियो बुझली ओके जेतलो फोर्स को जंक्शन पखा पके जो से जगह रे हॉर्न दबा दिगे लॉन्ग हॉर्न दिगे मे बी कि आसपारंती नो आसपारंती ओके प्रथम पूरा बैक जिबा गाड़ी रे 50% क्रॉस कला पर पूरा काटिबा ठीक है ओके पूरा काटिया चलो बैकर केबे भी स्पीड होनी आराम से मिसे दवा पूरा मिसेबा पूरा
ना ହେଇନି ପୁରା ମିଶେଇବା ଏବେ ହେଲା ବ୍ରେକ୍ ଏବେ ଠିକ ଅଛି ଗେପ୍ଟା ଏବେ କେବଳ ଠିକ ଗୋଟେ ଲୋକ ଓହ୍ଲେଇବା ପାଇଁ କିମ୍ବା ଆମେ ଡ୍ରାଇଭିଂ ସିଟ୍ ରେ ବସଛେ ଆମେ ପାର୍କ କଲେ ତ ଆମେ ଓହ୍ଲେଇବା ପାଇଁ ଜାଗା ଦିଏ ସେତିକି ସରି କେତେ ଯୋଡ଼ ରହିଲା ସେପଟେ ଏବେ ଏପଟେ ଟ୍ରକ୍ ପଳଉ ତ ଆରାମ ସେ ତ ରାଇଟ୍ ଲେଫ୍ଟ ବ୍ୟାକ୍ ଟା ଠିକ ହେଲା ରାଇଟ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଟା ଆଉ ଟିକେ ଭିତରୁ ମିଡିଲ କୁ ପଳେଇ ଆସିଲେ ଭିତରୁ ଏତିକି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଓକେ ସୋ ସେଟା ହେଲା ରାଇଟ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଏଟା ହେଲା ଲେଫ୍ଟ ବ୍ୟାକ୍ ଡାଉଟ୍ କ୍ଲିୟର ସିଓର ନ୍ୟୁଟ୍ରାଲ ବ୍ୟାକ୍ ଗିୟର ଟା ଅଳ୍ପ ସମୟ ପାଇଁ ତ ମାତ୍ର ଘାବରା ପଡ଼ିବ ରାଇଟ୍ ଅଛି ମୋର ଦରକାର ବ୍ୟାକ୍ ପୁରା ବ୍ୟାକ୍ ପୁରା ଫେସ୍ଟା ଏପଟେ ଦରକାର କ'ଣ କରିବା ଆଗକୁ ରାଇଟ୍ ଯାଇକି ଆଉଥରେ ଲେଫ୍ଟ କାଟିବା ବ୍ୟାକ୍ କରିକି ଏପଟେ ଆସିବା ନାହିଁ ଆଉ କିଛି ଏଠି ବ୍ରେକ୍ କରିବା ଆଉ କିଛି ରାସ୍ତା ନାହିଁ ଅଛି ସେଇଟା ବି ଅଛି ସେପଟେ ଯାଇକି ବ୍ୟାକ୍ କରି ବ୍ରେକ୍ ଆସିବା କରି ନାହିଁ ଆଉ କିଛି ସେ ଯେଉଁ ଲେଡିଜ୍ ଠିଆ ହେଇଛନ୍ତି 3-4 ଜଣ ହଁ ଲାଷ୍ଟରେ ହଁ ସେଠି ଗୋଟେ ଫଙ୍କସନ୍ ଅଛି ଆମର ସନ୍ଧ୍ୟା 7ଟାରେ ଆମେ ଗଲେ ହଁ କାର୍ଟା ସେଠି ଲେଫ୍ଟରେ ପାର୍କ କରି ରଖିଲେ ହଁ ଯେତେବେଳେ 10ଟାରେ ବାହାରିଲେ ଫଙ୍କସନ୍ରୁ ତ ସେ ମେନ୍ ଟାଇମ୍ରେ ସେଇଟା ଫଙ୍କସନ୍ର ରିସେପ୍ସନ୍ ଟାଇମ୍ରେ ତ ପୁରା ବାଇକ୍ ଦି ସାଇଡ୍ ଭର୍ତ୍ତି କାର୍ ଭର୍ତ୍ତି ସେଠି କ'ଣ ଏମିତି ଥିବ କି ଟର୍ଣ୍ଣିଂ ବୁଲେଇବା ପାଇଁ ବ୍ରେକ୍ କରିବା ସେଠୁ ବ୍ୟାକ୍ କରିକି ଆସିପାରିବେ ଆସିପାରିବେ ଦି ସାଇଡ୍ ଗାଡ଼ି ଅଛି ହଁ ଆସି ପାଖରେ କିଏ ନଥିବ ମିରର ଦେଖି ଯିବ କେତେ ସମୟ ଲାଗିବ ସେଠି ଭିତରେ 2-3ଟା ଗାଡ଼ି ଗେଲ କରିକି ପଳେଇ ଆସିଥିବେ ତ ଦରକାର ନାହିଁ ସେଇଠି କ'ଣ କରାଯିବ ଯେମିତି ଅପସନ୍ ନାହିଁ ନା ନା ଗାଡ଼ିଟା ସେ ଜାଗାରେ ହିଁ ବୁଲେଇବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ସେଇଟା କୁହାଯାଏ ରୋଡ୍ ଟୁ ରୋଡ୍ ବ୍ୟାକ୍ କ'ଣ କୁହାଯାଏ ରୋଡ୍ ଟୁ ରୋଡ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଏଇ ଜାଗାରେ ହିଁ ଗାଡ଼ିଟା ବୁଲିବ ଓକେ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗାଡ଼ିର ଫେସ୍ଟା ଏପଟେ କରିବା ଏଇ ଜାଗାରେ ହିଁ ଗାଡ଼ିଟା ବୁଲେଇବା ଓକେ ଫୁଲ୍ କ୍ଲାସ୍ ରିଭର୍ସ ପ୍ରଥମେ ଭାବିବା ବ୍ୟାକ୍ କୋପଟା ଇଜି ହବ ରାଇଟ୍ କଲେ ଇଜି ହବ ନା ଲେଫ୍ଟ କଲେ ଇଜି ହବ ରାଇଟ୍ କୁଆଡ଼େ ଲେଫ୍ଟ ପୁରା ଏଠି ଗ୍ୟାପ୍ ରହିଲା ଆମକୁ ତ ଏଇଟା ପ୍ରଥମେ ଦେଖିବା ପରେ ଗ୍ୟାପ୍ଟା କୋଉଠି ମିଳୁଛି ଆମକୁ ଏତିକି ଆସିଲା ପରେ ଏଥର ବ୍ୟାକ୍ ଦେଖିବା ସେପଟେ ରାଇଟ୍ରୁ ବ୍ୟାକ୍ ଦେଖିବା ଆଉ ଯିବନି ମୁଣ୍ଡଟା ଟିକେ କାଢୁ ନା ଜଣା ପଡୁଛି ପଛୁ ଓକେ ଡାଉଟ୍ ମିନ୍ସ ରହିଯିବା ନ୍ୟୁଟ୍ରାଲ ଫାଷ୍ଟ ପ୍ରଥମେ ଯେତିକି କଟା ହେଇଥିଲା ସେତିକି ମିଶାଅ ପ୍ଲସ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରା କଟା ହବ କ୍ଲାସ୍ ଛାଡ଼ିଆ ବ୍ରେକ୍ ଯୋଉ ଡାଉଟ୍ ରହିଯିବା ପୁଣି ଅପୋଜିଟ୍ ଓକେ ତ ଏଥିରେ ଯାଇପାରିବା ଆଉ ବ୍ୟାକ୍ ଯିବା ଦରକାର ନ୍ୟୁଟ୍ରାଲ ବୁଲିଲା ଗାଡ଼ିଟା ଓକେ ଏଇଟା କୁହାଯାଏ ରୋଡ୍ ଟୁ ରୋଡ୍ ବ୍ୟାକ୍ ତ କେତେଥର ଫ୍ରଣ୍ଟ ବ୍ୟାକ୍ କଲେ ଆମେ ବ୍ରେକ୍ କଲେ ଫ୍ରଣ୍ଟ ବ୍ୟାକ୍ କେତେଥର ହେଲା ଏଠି ଫ୍ରଣ୍ଟ ବ୍ରେକ୍ ଦିଥର ହେଲା ଏଇ ଜାଗାରେ 4 ଥର କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ କରିବା କିନ୍ତୁ ଲୋକ ହର୍ନ ଦଉଛନ୍ତି ପଛ ଆଡୁ ଏବେ ସିନା କେହି ନାହାନ୍ତି ଲୋକ ହର୍ନ ଦଉଛନ୍ତି ଗହଳି ଅଛି କରିହବନି ଆରାମସେ ଫୁଲ୍ ଲୋକ କେତେ କଥା କହିବେ ନୂଆ ଚଲଉଛୁ ନା କ'ଣ ନା ଗାଡ଼ିଟା ବୁଲେଇ ପାରୁନି ଏଇ ଜିନିଷ କହିବେ ସବୁ ଦୁନିଆ କଥା କହିବା ଆମେ କହୁଛୁ ଲୋକ ନୂଆରେ ଶିଖି କୁଆଡ଼େ ବିଚାର କରୁଥିଲେ ଆମର ଯେତେବେଳେ ଅଫିସ୍ ଟାଇମ୍ ଥିବ ହେଲା ଆମ 15 ଦିନ ଯିଏ କହିବା ନା କୋଉଠି ଗ୍ୟାପ୍ ଅଛି ଏ ଯୋଉ ବାଉଁଶ ବନା ତାପରେ ପିଣ୍ଡାଟା ଅଛି ଟିକେ ପାରିବା ସେଠି ଟେକି ପାରିବା ନାଇଁ ଆଉ ତାହେଲେ ପୁରା କାଟିବାକୁ ପଡ଼ିବ କାଟିବାଟା ଲେଟ୍ ନାହିଁ କାଟିବାଟା ବେଗରେ ପୁରା ଫାଷ୍ଟ ଦରକାର ପୁରା କାଟିବା ପୁରା ओके डाउट क्लियर ये रोड रो लास्ट टा जोटी हम्स टाइप अछि जो गला जो डाउन हे दिले से ट्रेन ऊपर प्लेट ऊपर ही गाटर रहयो हमर एडा को आज राइट पार्किंग कोना राइट पार्किंग करिया जो जेती पार्किंग करिवा ड्रेन टू 1 फीट मिनिमम गैप रहया पड़ो कारण हमें उलेवा पार्क करले हमें उलेले पार्किंग मींस ओके नथि लोक ओले चले देले हमें गले पार्किंग करिया पे आस्ते आस्ते बेसी दरकार नहीं मिरर देखला पर देखिया
टाइट नहीं मिरर स्टीयरिंग टाइट नहीं ना बेसी होची आओ चलो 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 क्लच ब्रेक कोई चमु ना चलो ଯିବା पूरा ऊपर उठे प्लेट ऊपर रहले कोई ना हाथ तो तळु खसेवा ओके ब्रेक जमार दबा नहीं से ऊपर ही रखले पर ब्रेक दबा चलो क्लच छाड़ दे पूरा पूरा छाड़िया स्टार्ट ब्रेक न्यूट्रल रिवर्स ब्रेक देले उठियो किंदी जिनसे आइडिया करियो पड़ियो चलो ब्रेक डोटा खोले ଖୋଲିବ ଡୋରଟା ଖୋଲିବ नहीं डोटा खोले हो कोनी केती गैप रहला ଅଧିକ रहला सेडा का हम टिके क्लोज होबा ए जिनसे कहिली क्लोज होबा जे के मुंड खर्च करिया पड़ियो हां ଦେଖାଯିବନି ସେଇଟା ଆମକୁ ଟିକେ difficult ଏଇଟା ବୋଲେଲେ ମାପ ଏବେ ପଛରେ ଆଉଥରେ ସାଇଡ୍ କରିଦେଲା ହବନି ହଁ ବୋନଟ ଏଇଟା ଆମର ଏମିତି ଅଛି ବୁଲିଲା ସାଉଣ୍ଡ ହେଲା କେତେଟା ଏମିତି ଥିବ କୋଉ ଗାଡ଼ିର କୋଲ ସବୁ ଗାଡ଼ିରେ କିନ୍ତୁ ସେଠି ହିଁ ଥିବ ତାପରେ ଦେଖନ୍ତୁ ଗାଡ଼ିର କେତେଟା ତାଙ୍କେ ପାର୍ଟ କ'ଣ ତାଙ୍କେ ବୁଝାଉଛନ୍ତି ଖାଲି ଶିଖିଗଲେ ତ ହେବନି ନା ସେଥିରେ ସବୁ ପାର୍ଟ ବି ଥାଏ ବହୁତ ଭଲସେ ମଧ୍ୟ ବୁଝାଉଛନ୍ତି ଦେଖନ୍ତୁ तो फ्रेंड ये देखो आपण देखिपे गाड़ी इंजिन जो से कवर मान बाहर कराई बुझाऊँ आम जब कौटी जदि जाए जदि गाड़ी जदि खराब है मैंने कौन खराब है मैंने जोटा कि टिके निके हेले जोटा आम हाथ में केमती आम से केमती बाहर को बाहरी पार सांगे सांगे तो मेकानिक वाला जाकि तो पहुँची पारे ना से आम केमती कौन आम इजी सल्यूशन टे बताऊँ केमती कौन कर देखो तो फ्रेंड देखले तो आप देखिए मैंने बहुत माने इजी रे बहुत माने फ्री रे सिखाऊँ माने पूरा तो फ्रेंड देखले तो केमती माने कार गोटे शिखी पारे बहुत आराम से आ बहुत इजी रे तो फ्रेंड टोटल लगे 15 दिन माने 15टा क्लास सबुदिन सका 7टा ରୁ 8टा पर्यंत सार आसबार तो आज मु आसी मैंने पे शीघ्र छाड़देली स्कूल रे तो पलि आसी आपड़ी चाहते मु माने जे जो कार शिखाऊँ नंबर डिस्क्रिप्शन देदेवी आप देखिपारे तो देखो पूरापूरी क्लास आमर सुरेश विहार हंस विहार पूरा माने एपटे रोड पूरा पाखपाख ना तो शिखिबार बहुत इजी लगे से एपटे नहीं आसुँच मैंने बेस ट्रेनिंग रुए देखो रोड केमती अच्छी तो कार भितर बसची सेपटे कार बुझाऊँ कार विषय तो सेमती आपन जदि चाहते कार शिखापी तो मो नंबर देवी से नंबर कांटेक्ट करें आसीपारे डेली घंटाटी 15 दिन में आपको शिखेदेवे किसी भी माने प्रॉब्लम ना आप देखिले हस्बैंड केमती बुझेले आ चलते घर पर्यंत गला पर्यंत मुझे जहाँ जहाँ वीडियो हम मुझे बनैबी आप सहित सेयार करी ये होची सेफ्टी माने स्टॉकेज एटा फुल अच्छी आम लॉन्ग पड़ जाऊँ सरला तो ये स्टॉकेज रखिले ये ऑटोमेटिक सप्लाई ये भी डिस्ट्रीब्यूटर आ फुल लिखा है देखो फुल मिनिमम ये रहा पड़े फुल रही आम सेफ्टी 100 ml रखिले आ बाकी डिस्ट्रीब्यूटर में पूरा डिस्ट्रीब्यूटर लोग पी दे हां की कौन मु तो पी दूँ कोई नथे बोले पानी न मिलू पी दूँ लॉन्ग पड़ जाई आना कौन स्टार्टिंग तो स्टार्टिंग कॉल मीन्स कौन आपको बटन कॉल भी कह जाए ओके बटन कॉल गाड़ी स्टार्ट है कि डायरेक्ट गाड़ी का प्रॉब्लम हो
कि पेट्रोल सरीगला पेट्रोल सर कौन हो एटा चिकी तो जब आम जापारे टाइम स्टार्ट मारदे आम जानले पेट्रोल ना कि डीजेल ना तो ये नहीं स्टार्ट पेट्रोल डीजेल 5 मिनट अपाया आपको नेगेटिव पॉजिटिव लगे पॉजिटिव नेगेटिव बाहर कर एटा कहते डायरेक्ट स्टार्ट है आम जो एक्सीलेटर जो दौचे तार केबुलटा ठीक यहाँ हूँ एयर फिल्टर एटा भी आम सफा कर डायरेक्ट जो खोला ये ही खोल ये खोल मीनस ये बाहर करदे झिकले बाहर यहाँ सो ये 3टा कैब खोला हम खोलला भर गोटे फिल्टर थी हम बैक जेन रोज बड़े बड़े 10टा सफा कर तो ये भी सेमती ओके देखो ये केबुल अच्छे राइट फ्रंट और बैक रे जाम दबा कौन जाम दबा पथर देखी गाड़ी न गड़िया ओके नेक्स्ट जाम दे देले तापर कौन करियो 4टा नट खोला हो जाके देला पर खुले ना सुन ना जाके भी देखिए प्रथम लूज है देखिए हेले वर्तमान एबे प्रेशर अछि बोले एमदी अछि दबी जी लो रखिए दे नॉर्मल रखिए एंटायर कौन वंस बुलिबो हल्का वर्षा हो लॉन्ग जाउची वाइपर इंडिकेटर दीडा इंदी थिबा दी साइड तांको भी स्विच किछ नाही तो फ्रेंड आप मैंने देखिपे पार्वती एंड सन ये अच्छी आमर सबरेस्ट ऑफिस नियर सबरेस्ट ऑफिस काली मंदिर ब्रह्मपुर आपण मैंने आसी ये जोगाजोग करेंगे मुझे कॉन्टाक्ट नंबर दे दूची फ्रेंड देखले तो आपने देखते ये अच्छे आम अमित हॉस्पिटल ये पाखक आसले आपने आड्रेसटा पाइबे बस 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 कार चले के हाली आएगी आसला नंदन हाथ खावाई एकदम देखते पड़ा आसला बस दुकान कार गोटे खाली आने बाकी अच्छी जब आने आप सहित सेयार करी आगे खाईदेवा भोक लगे तो सांग मैंने आज वीडियो आपको केमती लगे मत कमेंट द्वारा जनइबे जो मैंने गाड़ी शिखापी इंटरेस्ट अच्छा वीडियो पूरा देखते भल लगे लाइक कमेंट शेयर कर दिखाँ रोज फ्रेंड बाय बाय जय जगन्नाथ।